विंटर में बॉडी को वार्मथ और स्ट्रेंथ दोनों चाहिए होती है, इसीलिए दादी नानी के टाइम से चले आ रहे सीजनल फूड बेस्ट है। तिल और गुड़ बॉडी को वार्म रखते हैं, इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। गोंद के लड्डू और पंजीरी एनर्जी देते हैं और ठंड से बचाते हैं। इसके अलावा मखाना खीर बोन्स और इम्यूनिटी के लिए बहुत परफेक्ट कॉम्बो है। और सरसों का साग और मक्के की रोटी आयरन रिच और फाइबर रिच है, इसलिए गट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। ये फूड वार्मिंग देते हैं, न्यूट्रिएंट डेंस होते हैं, इसलिए इस विंटर ईट सीजनल एंड ईट ट्रेडिशनल। और ये पोस्ट अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।